सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो यार कैसे हो आप सब दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब ठीक ही होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ वीडियो एडिटिंग के कुछ साउंड इफेक्ट्स जो कि सारे यूट्यूबर यूज़ करते हैं, और आप भी इस साउंड इफेक्ट्स की मदद से आप अपने वीडियो एडिटिंग को बहुत ही बेहतर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इस फाइल में टोटल 300 साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, और आपको अलग अलग डिफरेंट टाइप के साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, जो कि है फनी साउंड भी आपको मिल जाएंगे इस फाइल पे। तो फ्रेंड्स, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाउनलोड लिंक दे रखी है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और जिप फाइल में मैंने कोई भी पासवर्ड नहीं लगाई है, आपको एक्सट्रैक्ट करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, आपको मैं थोड़ा बहुत सुना देता हूँ आपको किस टाइप का साउंड इफेक्ट्स मिलने वाला है। तो चलिए मैं अपने फाइल मैनेजर पर चले जाता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं अपने फाइल मैनेजर पर आ चुका हूँ और यहाँ से मैं अपना उस फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लूँगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं साउंड इफेक्ट्स, और आपको ये 79 MB के लगभग है। तो चलिए मैं इसे एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ओवरराइड बता रहा है, तो मैंने ऑलरेडी इसे पहले से एक्सट्रैक्ट करके रखा था, तो मैं इसे स्किप कर देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो चुका है, और चलिए मैं इसे ओपन करता हूँ और यहाँ से मैं आपको प्ले करके सुनाऊँगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको पूरा तो नहीं सुनाऊँगा, क्योंकि पूरा सुनाऊँगा तो आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो मैं थोड़ा बहुत आपको सुनाऊँगा। सो गाइज, मैं आपको पूरा नहीं सुनाऊंगा, क्योंकि पूरा सुनाऊंगा तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो आप इसे डाउनलोड कर लीजिए और आप इस इफेक्ट को अपने वीडियो एडिटिंग के टाइम यूज़ करिए। अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हैं या फिर आप कोई भी वीडियो एडिटिंग करते हैं, तो आपको ये साउंड इफेक्ट्स बहुत ही ज़रूरत पड़ने वाला है। सो गाइज, आशा करता हूँ आप लोगों को ये साउंड इफेक्ट्स अच्छा लगा होगा। सो अगर अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक करना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना यार। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।